Okay, good morning dear student, and let's start today's class. And in your last class we have discussed about your Bohr's atomic model, or this is our ongoing topic. Hum is topic ke upar discussion kar rahe the. Kya tha topic? Bohr's atomic model. और वहां पे मैंने इसका फर्स्ट फैसिलिटी तुम्हें बता दिया था कि जो एटम होता है उसके सेंटर में न्यूक्लियस होता है. ये एटम है, एटम के सेंटर में न्यूक्लियस रहा है और इस न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन है. एंड आउटसाइड दिस न्यूक्लियस देयर आर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सर्कुलर पाथ्स आर देयर, एंड इन व्हिच सर्कुलर पाथ द इलेक्ट्रॉन्स आर रिवॉल्विंग. दिस कॉन्सेप्ट वी हैव डिस्कस्ड. And these circular paths are called orbits. They are called orbits or cells, or you can say stationary states, stationary, stationary states, or they are called energy levels. Up to this part we have already discussed that around the nucleus different circular paths are there. And in those circular path, your electrons are revolving. And these circular paths are called energy levels or stationary state. And they can number as E1, E2, E3, E4, E5, etc. And this will continue up to E infinite. Is it clear? This part we have already discussed. Now, I would like to highlight here one point. There may be a question arises that, sir, between 1 and 2 also circular path is possible. Between 1 and 2 also there will be circular path is possible. Just like with the number 1.5. 1 or 2 ke beech mein bhi ek circular path ho sakta hai jiska number 1.5 mein de sakta hu. Ya fir 2 or 3 ke beech mein ek number ho sakta hai jiska bhi main 2.5 or 2.6 kuch keh sakta hu. Is it possible or not? According to Bohr's atomic model, these are not possible, or these are not your orbit or cell. So, what this postulate says, only those circular paths are allowed, or only those circular paths are called orbit, in which the moving electron or the revolving electron has a angular momentum. Well, I will dictate, don't worry, first understand. Only according to Bohr's atomic model, this is the second postulate, you can say, only those circular paths are allowed, only those circular paths are allowed for the electron in which the electron has a angular momentum value. Remember, in which the electron has a angular momentum value equal to, angular momentum means mass into velocity into radius, in which angular momentum value is equal to nh by 2 pi. What is n here? N may be 1, may be 2, may be 3, may be 4, like this, a whole number you can say. So only those circular paths are called orbit. बा आमे सही सर्कुलर पाथ को ऑर्बिट कही पारिबा जो सर्कुलर पाथ रे इलेक्ट्रॉन रहिला परे तार एंगुलर मोमेंटम वैल्यू द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू विल बी इक्वल टू एनएच बाय 2 पाई मींस इट विल बी ए इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाय 2 पाई इफ इट इज ए इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच बाय 2 पाई और इफ द एंगुलर मोमेंटम इज इक्वल टू h nh by 2 pi, then only we can say that is an orbit. If you will take n here, what is this n? N means here this number it is indicating. So if you will say it is at 1.5 cell is possible, means the angular momentum will be, the angular momentum will be 1.5 into h by 2 pi, which is not allowed. 1.5 into h by 2 pi is not allowed. Only which are allowed? If it is h by 2 pi, or if it is 2h by 2 pi, if it is 3h by 2 pi, only in those cases the circular path are called orbit. Remember, this is a very important point, that if the electron is revolving, it must have a angular momentum.
एंगुलर मोमेंटम, व्हाई द इलेक्ट्रॉन मस्ट हैव एंगुलर मोमेंटम, बिकॉज दिस इन फिजिक्स यू हैव रीड दैट मोमेंटम इन ओडिया इट इज कॉल्ड संवेग आई होप सो इन मोमेंटम मीन्स मास इनटू वेलोसिटी दैट सिंबल इज पी मोमेंटम मीन्स मास इनटू वेलोसिटी इफ एनी पार्टिकुलर इफ एनी बॉडी इज मूविंग देन इट मस्ट हैव ए मोमेंटम That is mass into velocity. This is the mass of body. This is the velocity of body. Now, what is angular momentum? If the particle is moving in a circular way, so if it is revolving in a circular way, then there must be a radius for this circle. So, in this case, the term arises angular momentum. So, when something is moving circularly, then you will have the term angular momentum. So, here the electrons are revolving. In all these circular path, electrons are revolving. So definitely electron have angular momentum. So if the angular momentum value is nh by 2 pi, then only and where n is equal to 1, 2, 3, 4, 5, then only the circular path is called a orbit. Or only those circular path are allowed in which the angular momentum value may be h by 2 pi, may be 2h by 2 pi, may be 3h by 2 pi. Is it clear? So if the electron will move in 1.5, then the angular momentum value will be 1.5 into h by 2 pi. And 1.5 is not in this series. In the series, only whole number are there. There is no decimal or there is no fraction is there. The cell number or the orbits number cannot be fraction. It will be only a positive whole number. It will never be zero also remember. Cell number, it will never zero. Zero cell, there is no meaning. Yes, you can say it is first cell, second cell, third cell, fourth cell, fifth cell like that. There is no cell with 1.5 number or with 2.5 number or 3.5 number. Is it clear? Because in those part, the angular momentum value will not be integral multiple of h by 2 pi. And this h by 2 pi is also can be written as h cot. A h by 2 pi ko ame h cot bhi likhi pariba. You can write h likhi dabo, taapare emi gara gote de dabo. Taapare padhiba h cot. So this h by 2, h cot ra meaning hala h by 2 pi. So you can say the angular momentum value must be n h cot. Angular momentum value must be n h cot. So if it is not n h cot, then it is not an cell. What is your n? N may be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 like that. So this is the concept that why 1.5 cell is not allowed. So it must be integral multiple of h by 2 pi. ये समझ में आ गया सबको कि हमें सभी सर्कुलर पाथ क्योंकि ये भी तो सर्कुलर पाथ है 1.5 भी एक सर्कुलर पाथ है लेकिन ये 1.5 वाले को हम सेल नहीं कह सकते क्योंकि वहां पर अगर इलेक्ट्रॉन रहेगा तो उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू h बाय 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपुल नहीं होगा सो ओनली दो सर्कुलर पाथ आर अलाउड इन विच द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रॉन The angular momentum value of electron is an integral multiple of h by 2 pi. This is the second point. In which the angular momentum value is the integral multiple of h by 2 pi. Means it is nh by 2 pi. Where n will be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Up to infinite it can continue. Is it clear? Is it clear to all? So why electron has angular momentum? I have already explained. Because electron is revolving in a circular path. When it is revolving, it must have a mass, it must have a velocity, and it must have a radius. That's why the electron has angular momentum value. And always the angular momentum value should be integral multiple of h by 2 pi. That's why I have written here angular momentum is equal to nh by 2 pi. Second postulate is very easy. You can easily memorize it. But you have to understand. That तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन आता रहेगा कि सर 1.5 का सेल क्यों नहीं है 1.5 का सेल इसीलिए नहीं है क्योंकि अगर 1.5 पे रहेगा तो उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू h बाय 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपुल नहीं होगा समझ में आ गया सो जो भी एंगुलर मोमेंटम वैल्यू मिलना चाहिए वो h बाय 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपुल होना चाहिए ये बोर्स के पोस्टुलेट्स के हिसाब से हाँ यहाँ पे और एक क्वेश्चन आएगा व्हाट इज h h व्हाट सर यू आर सेइंग h फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग व्हाट इज h H is called your Planck's constant. H is called your Planck's constant. This is H. H, what is H? H is your Planck's constant. और उसका value तुम्हें जरूरत नहीं पड़ेगा उसका value को याद रखने की जरूरत नहीं है but फिर भी मैं अगर dictate कर दूंगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है जो H का value है
उसका वैल्यू पर्टिकुलरली मैं लिख देता हूं 6.62 into 10 to the power minus 27 ऑर्क माइनस 27 ऑर्क ऑर्क सेकेंड 6.62 into 10 to the power minus 27 ऑर्क सेकेंड और इसको अगर तुम जूल में लिखोगे तो 6.62 into 10 to the power minus 31 जूल सेकेंड। ये तुम्हारा एच का वैल्यू है और इस एच को प्लैंक्स कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं एच को? प्लैंक्स कांस्टेंट यहां पर बोलते हैं। मैंने पूरा पोस्टुलेट्स को समझा दिया है। यहां पर पोस्टुलेट्स क्या है? ओनली दो सर्कुलर पाथ आर अलाउड फॉर द इलेक्ट्रॉन और ओनली दो सर्कुलर पाथ आर कॉल्ड ऑर्बिट्स इन व्हिच द रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन हैज द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू is integral multiple of or is a integral multiple of h by 2 pi. What is h there? H is called here Planck's constant and its value is 6.62 into 10 to the power minus 31 joule second. समझ में आ गया? ये सबको समझ में आ गया? चलो इस postulates को ही लिख देते हैं एक बार, क्योंकि postulates मैंने बहुत समझा दिया इसको, अभी उसमें तुम्हें दिक्कत नहीं आएगा कि कौन से किसको हम सेल कहेंगे और किसको हम ऑर्बिट कहेंगे। ये तुम्हारा आंसर अभी हो गया। सो व्हाट व्हिच वन यू से ओनली दो, ये सेकंड पर्सन से दो सर्कुलर पाथ्स आर पाथ आर कॉल्ड ऑर्बिट्स इन व्हिच द एंगुलर मोमेंटम ऑफ द इलेक्ट्रॉन इज एन इंटीग्रल मल्टीपुल ऑफ एच बाय 2 pi, in which the angular momentum of the electron is an integral multiple of h by 2 pi. What does it mean? Angular momentum means mvr should be equal to nh by 2 pi, or you can also write it is as nh cot. You can write and h cot, there is no meaning for h cot. इस h cot का मतलब भी h by 2 pi होता है। यहाँ पर n का value क्या क्या हो सकता है? 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से हो सकता है। मतलब जब n equal to 1 है ये first cell का है, जब n equal to 2 है ये second cell का है, जब n equal to 3 है ये third cell का है, जब n equal to 4 है ये fifth cell का है। What is h here? H is called here प्लांक्स कांस्टेंट। एच को यहाँ पे हम प्लांक्स कांस्टेंट बोलेंगे, जिसका वैल्यू 6.62 into 10 to the power minus 31 जूल सेकेंड। अगर तुम इसको ऑर्ग में लिखोगे तो 10 to the power minus 27 ऑर्ग सेकेंड तुम लिख सकते हो। समझ में आ गया? ये तुम्हारा ये सेकेंड पोस्टुलेट है। इस सेकंड पोस्टुलेट से कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है? जैसे कि एक क्वेश्चन हो सकता है सेकंड पोस्टुलेट से, व्हाट इज द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू ऑफ एन इलेक्ट्रॉन हैविंग और ऑफ एन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग एट फोर्थ ऑर्बिट। एक इलेक्ट्रॉन चार नंबर ऑर्बिट में वो रिवॉल्व कर रहा है, उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू क्या होगा? अगर चार नंबर ऑर्बिट दिया है तो उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू होगा 4h², क्योंकि यहां पर ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड एंड फोर्थ, तो उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू हो जाएगा 4h². समझ में आ गया? व्हाट इज द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू ऑफ एन इलेक्ट्रॉन हैविंग और व्हिच इज रिवॉल्विंग इन द थर्ड ऑर्बिट, उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू क्या होगा? आइदर यू कैन राइट 3h² और यू कैन राइट 3h/2π। और ध्यान रखना एग्जाम में इसका वैल्यू देकर नहीं पूछता, जैसे कि एच का वैल्यू पुट कर दो सॉल्व करने के लिए नहीं बोलता, वो इसी से ही h/2π यूनिट में ही आंसर दिया होगा। समझ में आएगा सेकंड पोस्टुलेट्स क्या है? और इस सेकंड पोस्टुलेट्स से एक्चुअली मैं और एक क्वेश्चन भी यहां पर कर देता हूं।
तुम इस क्वेश्चन को कोई अलग किसी अलग जगह पर लिखना, ये पोस्टुलेट्स के अंदर नहीं घुसा जाना। एग्जाम में क्वेश्चन एग्जाम में जब पोस्टुलेट्स लिखने के लिए बोलेगा तो इस क्वेश्चन को नहीं लिखना है, इस क्वेश्चन को तुम अलग कुछ जगह अलग एक जगह पर मेंशन कर देना। जैसे कि व्हाट इज द एंगुलर क्वेश्चन को एक डिफरेंट जगह पर लिखना, व्हाट इज द एंगुलर मोमेंटम वैल्यू ऑफ एन इलेक्ट्रॉन रिवॉल्विंग इन फोर्थ ऑर्बिट। एक इलेक्ट्रॉन फोर्थ ऑर्बिट पे रिवॉल्व कर रहा है, उसका एंगुलर मोमेंटम वैल्यू क्या होगा? क्वेश्चन बहुत लंबा है लेकिन आंसर बहुत सिंपल है, उसका आंसर होगा 4h/2π, और यू कैन राइट 4h2। तुम कुछ भी लिख सकते हो, ऑप्शन में 4h2 दिया होगा या फिर 4h/2π दिया होगा। समझ में आ गया। और एक क्वेश्चन भी हो सकता है, which of the following is not an orbit where the angular momentum value are given. जहां पर एंगुलर मोमेंटम वैल्यू दिया हुआ है तुम्हें देखना है उसमें से कौन सा एक ऑर्बिट नहीं होगा। क्या क्या एंगुलर मोमेंटम वैल्यू दिया है? 6h2 दिया है, 7h2 दिया है, 2h2 दिया है और 3.5h2 दिया है। इसमें क्वेश्चन पूछा है, चार एंगुलर मोमेंटम वैल्यू मैंने यहां पर दिया है पर क्वेश्चन पूछा है इसमें से कौन सा एक ऑर्बिट नहीं है। 6 इंटीग्रल मल्टीपल है, होल नंबर है, 7 होल नंबर है, 2 होल नंबर है, लेकिन 3.5 होल नंबर नहीं है। सो इसीलिए जो ऑप्शन डी है, दिस इज नॉट ए सेल, इसको हम एक सेल नहीं कह सकते। सो इलेक्ट्रॉन यहां पर नहीं घूमेगा, 3.5 सेल का कोई मतलब ही नहीं होता है। फर्स्ट सेल हो सकता है, सेकंड सेल हो सकता है, थर्ड सेल हो सकता है, फोर्थ सेल हो सकता है। समझ में आ गया सब लोगों को? इज इट क्लियर टू ऑल? क्लियर। अभी हम आगे चलते हैं। ओके, सो ये तुम्हारा बोर्ड्स का सेकंड पोस्टुलेट्स अभी खत्म हो गया। सो, अभी हम बोर्ड्स का थर्ड पोस्टुलेट्स अभी हम डिस्कस कर लेते हैं। सो व्हाट इज बोर्ड्स, ये सेकंड पोस्टुलेट्स यहाँ पे खत्म हो गया। व्हाट इज बोर्ड्स थर्ड पोस्टुलेट्स, बोर्ड थर्ड पोस्टुलेट्स अभी हम डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे देखो, मैंने बताया कि इन सभी सेल का एक कुछ ना कुछ डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है। Each cell has a fixed amount of energy, और इसीलिए उनको हम energy levels कहते हैं। और ध्यान रखना, जिस cell में electron घूम रहा है उस cell का energy जो भी होगा, उस cell में जो electron होगा उसका energy भी वही होगा। So सभी cell का एक energy है, और cell का जितना भी energy होता है उस cell में घूमने वाले electron का energy भी वही होता है। सो, अभी हमारे दिमाग में क्वेश्चन आएगा, सर सेल का एनर्जी कैसे कैलकुलेट करते हैं? हाउ वी कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ द सेल? और उस सेल का एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए बोर ने एक फॉर्मूला दिया था, जिस फॉर्मूले को यूज करके हम उसका एनर्जी कैलकुलेट कर सकते हैं। यू कैन कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ ए सेल बाय यूजिंग दैट फॉर्मूला। सो द एनर्जी ऑफ ईच सेल और एनर्जी ऑफ द सेल कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला। एनर्जी ऑफ द सेल कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला। क्या फॉर्मूला है उसका? EM = मैं लिख देता हूं यहां पर, एनर्जी ऑफ ईच सेल कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है इसका? बाय यूजिंग द फॉर्मूला EM = -2। इसको फॉर्मूला को याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, मैं बता दूंगा इसका इजी फॉर्मूला क्या होगा। -2π² (mE4) 2π² (mE4) z स्क्वायर
जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर एच स्क्वायर। इस फॉर्मूला को याद रखने की उतना जरूरत नहीं है, लेकिन पोस्टुलेट्स लिखने में फॉर्मूला को याद करना पड़ेगा। सो ये जो भी सेल है, इस सेल का एनर्जी मैं इस फॉर्मूले से निकाल सकता हूं, और यहाँ पे एक मल्टीप्लाई होता है के। सो इस फॉर्मूले से मैं किसी भी सेल का एनर्जी निकाल सकता हूं। अब तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर टू को तो पता है, पाई का मतलब पता है, पाई का एम का मतलब क्या है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई का मतलब क्या है, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, जेड का मतलब है एटॉमिक नंबर ऑफ द एटम, उस एटम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, और के का वैल्यू हमेशा एक वन ही होता है, इस के को अगर नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, और एन क्या है, एन है उस सेल नंबर, मान लो मैंने थर्ड सेल के लिए निकालना है तो एन का वैल्यू यहाँ पे थर्ड हो जाएगा। एच का वैल्यू क्या है, एच का वैल्यू है प्लैंक कांस्टेंट, और एच को प्लैंक कांस्टेंट बोलते हैं, उसका वैल्यू मैंने बोल दिया था 6.62 × 10⁻¹⁴ जूल सेकेंड, ये मैंने एक्स का वैल्यू ऑलरेडी और एच का वैल्यू ऑलरेडी मैंने बोल दिया था। सो इस फॉर्मूला को यूज करके तुम किसी भी एटम का, सेल का, और किसी भी एटम का, किसी भी ऑर्बिट का एनर्जी निकाल सकते हो। लेकिन इतना बड़ा फॉर्मूले तुम्हें याद रखने की जरूरत नहीं है, इन सभी वैल्यू में से देखो, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन फिक्स है, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन फिक्स है, सिर्फ क्या के तो का वैल्यू फिक्स है, एच का वैल्यू फिक्स है। सो इन सभी में से जो जो वैल्यू फिक्स है, उन सभी को डाल के और उन सभी को यहाँ पर पुट करके मैंने एक शॉर्टकट फॉर्मूला यहाँ पर हम निकाला, मैंने नहीं निकाला, बोस ने ही निकाला था, इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला मैं तुम्हें दे दूंगा, और उस फॉर्मूले को यूज करके तुम किसी भी एटम का और सर किसी भी एटम के सेल का तुम एनर्जी निकाल सकते हो। जैसे कि क्या था वो उसका जो इजी फॉर्मूला, दैट फॉर्मूला और मैं लिख देता हूँ। इन सभी वैल्यू को पुट करने के बाद, जैसे कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन का वैल्यू पुट किया जाएगा, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन का वैल्यू पुट किया जाएगा, एच का वैल्यू पुट किया जाएगा, के का वैल्यू पुट कर दिया जाएगा, इन सभी वैल्यू को पुट करने के बाद यहाँ से जो मेरे सिंप्लीफाइड फॉर्मूला जो मुझे मिलता है वो है ई एन इज इक्वल टू माइनस 1312। ये इंपोर्टेंट है, माइनस 1312 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर, माइनस 1312 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर किलो जूल पर मोल। ये तुम्हारा वैल्यू आई, ये तुम्हारा बहुत इंपोर्टेंट है, माइनस 1312 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर किलो जूल पर मोल, इस वैल्यू का तुम्हें इंपोर्टेंस है। ये किलो जूल यूनिट में दिया हुआ है, इसको मैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूनिट में भी और किलो कैलोरी यूनिट में भी मैं दे सकता हूं इसको। जैसे कि और एक फॉर्मूला भी यहाँ पर हो सकता है, माइनस 13.6 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम, ये भी एक इसका वैल्यू है, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आएगा, और कैलोरी यूनिट में भी इसका वैल्यू आएगा, माइनस 313.6 जेड स्क्वायर बाय एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम। ध्यान रखो ये सभी एनर्जी का फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले से ज्यादा इंपोर्टेंट ये वाला फॉर्मूला है, क्योंकि इसमें ऑलरेडी सॉल्व करके मैं दे दिया है, और इसमें ऑलरेडी मैंने सॉल्व करके दे दिया है। ये फॉर्मूला कहां से आया होगा, इन्हें पाई का वैल्यू अगर डालोगे, मास का वैल्यू डालोगे, चार्ज का वैल्यू डालोगे, एच का वैल्यू डालोगे, तो ये वाला तुम्हें मिलेगा। सो इसका डेरिवेशन कभी नहीं पूछा जाता, डायरेक्टली इस फॉर्मूले को यूज करके ही तुम्हें क्वेश्चन पूछा जाता है, मैं तुम्हें बता दूंगा कैसे क्वेश्चन पूछेगा ये। सो दिस फॉर्मूला कैन बी यूज्ड, और दिस फॉर्मूले कैन बी यूज्ड टू कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ ईच सेल ऑफ, बेसिकली दिस फॉर्मूला इज गिवेन फॉर हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम। एक्चुअली ये जो फॉर्मूला दिया होता है ये हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए दिया होता है, और हाइड्रोजन लाइक एटम मतलब कौन कौन सा, जिनके बाहर के सेल में एक इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम हाइड्रोजन लाइक एटम बोलते हैं। जैसे कि एच है, उसके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो इसको हम हाइड्रोजन बोलेंगे। हीलियम प्लस मतलब उसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, हीलियम का एटॉमिक नंबर 2 है, प्लस है मतलब वहां से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया है, तो इसीलिए इसके पास भी 1 इलेक्ट्रॉन है, तो
तो हीलियम प्लस को एक हाइड्रोजन लाइक एटम बोलेंगे, लिथियम 2 प्लस को भी हम हाइड्रोजन लाइक एटम बोलेंगे, क्योंकि लिथियम का एटम नंबर 3 था, वहां से 2 निकल गया सो एक बचा है, इसको भी हम हाइड्रोजन लाइक एटम बोलेंगे। सो ये जो क्वेश्चन भी पूछता है वो हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए पूछता है, तो तुम्हें ये तीनों फॉर्मूला आप ध्यान से याद रखना होगा, क्योंकि एग्जाम में किलोजोल यूनिट में भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इलेक्ट्रॉन वोल यूनिट में भी क्वेश्चन पूछ सकता है, सॉरी नीचे वाला इलेक्ट्रॉन वोल नहीं है, किलो कैलोरी पर मोल है, नीचे वाला किलो कैलोरी पर मोल, किलो कैलोरी पर मोल। मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे प्रॉब्लम आएगा, मैं अभी तुम्हें सॉल्व कर दूंगा, इस फॉर्मूला का यूज करके मैं प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा। पहले इस फॉर्मूला कहां से आया पता चल गया, ये फॉर्मूला हमें इन सभी वैल्यू को यहां पर पुट करने के बाद ये फॉर्मूला आया है, तुम्हें यहां से इसका डेरिवेशन करना नहीं है, तुम्हें सिर्फ इस फॉर्मूला का यूज करना है, ठीक है। चलो मैं इसका यूज बता देता हूं यहां पर, जैसे कि मुझे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम दिया है, ध्यान रखना हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम, मैं बताऊंगा तुम्हें, जैसे कि व्हाट इज द एनर्जी ऑफ, व्हाट इज द एनर्जी ऑफ, एनर्जी ऑफ थर्ड सेल ऑफ, थर्ड सेल ऑफ हाइड्रोजन एटम, हाइड्रोजन एटम का थर्ड सेल का एनर्जी क्या होगा, इसमें किसी ने इसने मेंशन नहीं किया है कि किलोजूल में निकालो या फिर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालो या फिर कैलोरी में निकालो, इसलिए तुम किसी एक फॉर्मूला का यूज करके तुम्हारा आंसर निकाल सकते हो, और मोस्टली एग्जाम में किलोजूल पर मोल का ही पूछा जाता है, कभी कभी इलेक्ट्रॉन वोल्ट का भी पूछता है, तो इसलिए मैंने इस फॉर्मूले को भी दे दिया है। तो इसमें से किसी एक फॉर्मूला को हमें यूज करना है, किस कौन से सेल का पूछा है, उसने थर्ड सेल का पूछा है, मतलब उसका एन वैल्यू हो गया थर्ड, कौन से एटम का पूछा है, हाइड्रोजन एटम का पूछा है, हाइड्रोजन एटम का पूछा है, इसका मतलब हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 1, क्योंकि जेड का मतलब यहाँ पर जो है वो एटॉमिक नंबर है, तो इसलिए हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 है, और थर्ड सेल का उसने पूछा है तो एन इक्वल टू 3 एंड जेड इज इक्वल टू 1, सो इसका मतलब E3 ऑफ हाइड्रोजन एटम, मतलब हाइड्रोजन एटम का थर्ड सेल का एनर्जी क्या होगा, -1312 इंटू जेड का वैल्यू 1 का स्क्वायर, एन का वैल्यू यहाँ पर 3 का स्क्वायर हम डालेंगे, सो इसको अभी सॉल्व करना है, -1312/9, सो व्हाट विल बी योर आंसर, 9 माइनस रहेगा, 9 3 12, 9 1 9, 2 2, 9 2 18, 4 9.940 आ रहा है यहाँ पे, मतलब इतना -312.4 किलोजूल पर मोल, यूनिट लिखने के बहुत जरूरी है, और किलोजूल पर मोल या फिर मैं लिख सकता हूँ किलोजूल मोल इनवर्स, किलोजूल मोल इनवर्स और किलोजूल पर मोल, ये तुम्हारा थर्ड सेल का हाइड्रोजन एटम का एनर्जी है, समझ में आ गया, क्या है -1312 का स्क्वायर बाय 3 का स्क्वायर। मान लो थर्ड सेल की नहीं देकर यहाँ पर क्वेश्चन पूछता फोर्थ सेल का कितना होगा, अगर फोर्थ सेल का पूछेगा तो क्या हो जाएगा, एन की जगह पर सिर्फ 4 हो जाएगा और जेड का वैल्यू तो 1 ही है, फिफ्थ सेल का अगर पूछेगा सो एन का वैल्यू सिर्फ 5 हो जाएगा और जेड का वैल्यू 1 ही है, सो अगर हाइड्रोजन एटम पूछा है तो उसके लिए जेड का वैल्यू हमेशा 1 ही होता है, तो हाइड्रोजन एटम के लिए फॉर्मूला क्या हो गया, -1312 × 1 का स्क्वायर बाय n स्क्वायर, सो हाइड्रोजन एटम के लिए तुम अगर फॉर्मूला बनाओगे तो बहुत सिंपल हो जाएगा वो फॉर्मूला, और सिंपल हो जाएगा फॉर हाइड्रोजन एटम पर्टिकुलरली, फॉर हाइड्रोजन एटम En का फॉर्मूला क्या हो गया, -1312 × n² किलोजूल पर मोल, अगर सिर्फ हाइड्रोजन एटम के लिए मैंने बोला है। हाइड्रोजन लाइक एटम मतलब क्या होगा, मान लो यहाँ पर क्वेश्चन दिया है थर्ड सेल ऑफ हार्ट हाइड्रोजन एटम नहीं देकर यहाँ पर हीलियम प्लस का दिया है, वो हाइड्रोजन लाइक का ही पूछेगा, किसी दूसरे एटम का नहीं पूछेगा, क्योंकि वो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, अगर हीलियम प्लस का अगर तुम्हें पूछा तो यहाँ पर सिर्फ क्या चेंज होगा, n इक्वल टू 3 तो है लेकिन जेड यहाँ पे चेंज हो जाएगा, क्योंकि हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है 2, तो सिर्फ इतना ही चेंज होगा, सो n के जगह पर 3 रहेगा ही रहेगा, सिर्फ जेड के जगह पर 2 हो जाएगा, 2 का स्क्वायर हो जाएगा, समझ में आ गया, सो -1312 × 4, ये अभी इसको तुम सॉल्व कर सकते हो, समझ में आ गया कैसे करते हैं इसको, आर यू गेटिंग माई पॉइंट, आर यू गेटिंग माई पॉइंट। मान लो कि क्वेश्चन पूछा है व्हाट इज द, और एक क्वेश्चन दे, व्हाट इज द एनर्जी ऑफ,
व्हाट इज द एनर्जी ऑफ एनर्जी ऑफ थर्ड सेल ऑफ थर्ड सेल क्यों चलो सेकंड सेल देते हैं सेकंड सेल ऑफ हीलियम प्लस ऑप्शन में क्या क्या दिया है ऑप्शन में दिया है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम ये ऑप्शन ए है ऑप्शन बी में दिया है 54.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम दूसरी में दिया है 35.6 और 35.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम ऑप्शन बी में नॉन दिया है इसको कैसे सॉल्व करेंगे सो ये वाले ऑप्शन के देखो ऑप्शन में कौन सा फॉर्मूला अभी हम यूज करेंगे ऑप्शन में हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे क्योंकि ऑप्शन में मेरा और क्वेश्चन में मेरा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम के दिया है सो इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम यूनिट में दिया है इसलिए मुझे इस फॉर्मूला का यूज करना होगा चलो सॉल्व करते हैं अभी कौन सा एटम के लिए पूछा है हीलियम के लिए पूछा है हीलियम प्लस के लिए पूछा है इसका मतलब है ये भी हाइड्रोजन लाइक एटम है तो फॉर्मूला यूज कर पाओगे और एग्जाम में हाइड्रोजन लाइक के लिए ही पूछेगा सो हीलियम प्लस का एन जेड क्या होगा बताओ जेड होगा 2 क्योंकि हीलियम का एटम नंबर 2 होता है इसका कौन से सेल के पूछा है उसने सेकंड सेल का पूछा है तो सेकंड सेल का मतलब एन इज इक्वल टू 2 है सो जेड का वैल्यू पता चल गया एन का वैल्यू पता चल गया अभी वहां पर सिर्फ पुट करना है सो सेकंड सेल ऑफ हाइड्रोजन हीलियम प्लस का एनर्जी क्या होगा -13.6 हम इसको ही पुट करेंगे -13.6 इंटू जेड का वैल्यू कितना है यहाँ पे 2 का स्क्वायर एन का वैल्यू कितना है एन स्क्वायर जेड का स्क्वायर एन स्क्वायर स्क्वायर सो एन का वैल्यू कितना है 2 का स्क्वायर सो 2 स्क्वायर कैंसिल हो गया एनर्जी कितना आया -13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम आया सो कौन सा आंसर होगा ए समझ में आ गया सब लोगों को सो इस फॉर्मूले को यूज करके हम किसी भी एटम मतलब हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए एक्चुअली बोर्स मॉडल जो लिमिटेड था वो हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए था कोई अगर आगे इसका मोर एडवांस आया है लेकिन बोर्स मॉडल में सिर्फ तुम्हें हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए ही क्वेश्चन पूछेगा किसी दूसरे बड़े एटम के लिए क्वेश्चन नहीं पूछेगा इसीलिए तुम सिर्फ एक ही इस फॉर्मूला को ही याद रखना और इससे ही क्वेश्चन आएगा जैसे किसी सेल का एनर्जी तुम्हें पूछ सकता है समझ में आ गया यहां पर एक मैं इंपोर्टेंट पार्ट बताना चाहूंगा मैंने एनर्जी को यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का एनर्जी यहाँ पर या फिर किसी सेल का एनर्जी हम जब निकाल नेगेटिव आ रहा है मतलब एनर्जी को यहाँ पर नेगेटिव साइन से एक्सप्रेस किया गया है सो यहाँ पर क्वेश्चन आता है जो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी हम जो निकाल रहे हैं या फिर हम जो सेल का एनर्जी निकाल रहे हैं वो नेगेटिव क्यों है व्हाई दिस इज नेगेटिव इसका एक एक्सप्लेनेशन क्या हो सकता है बहुत सारे बच्चों को दिमाग में होता है सर इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव है इसीलिए ये एनर्जी नेगेटिव हो गया लेकिन ये उसका आंसर नहीं है उसका आंसर थोड़ा सा लॉजिकल है मैं उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं यहाँ पे कि इस एनर्जी को नेगेटिव क्यों दिया गया इसको थोड़ा सा थ्योरेटिकली समझो एनर्जी नेगेटिव होने का वजह क्या है Why this energy is given negative? ये बहुत ही कम बुक में लिखा होता है तो इसीलिए इसको ध्यान से देखो जो इलेक्ट्रॉन का एनर्जी या जो सेल का एनर्जी निकाल रहे हैं वो नेगेटिव क्यों है Why that is negative? देखो ये एक एटम का एनर्जी है ये मान लो एक एटम है ये एटम का न्यूक्लियस है और ये एटम मान लो इतना तक भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इस न्यूक्लियस का रहेगा इस न्यूक्लियस का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जब दूर दूर जाओगे तो इसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता जाएगा So, एक एरिया आएगा मतलब यहाँ पर कि मान लो इस एटम का बाउंड्री है तो मतलब ये एटम न्यूक्लियस यहाँ तक ही अट्रैक्ट कर सकता है इससे आगे अगर कोई इलेक्ट्रॉन है तो ये एटम उसको ये न्यूक्लियस इसको अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा मतलब एटम इतने एरिया में लिमिटेड है समझ में आ गया क्योंकि न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन जितना दूर जाएगा उसका अट्रैक्शन कम होता जाएगा सो मान लो इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस का अट्रैक्शन यहाँ पर यहाँ के आगे और नहीं रहता है सो मान लो इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पर है तो इस इलेक्ट्रॉन को इस न्यूक्लियस का कोई अट्रैक्शन नहीं रहेगा क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन में मैं कह सकता हूँ ये इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस से बहुत दूर है मैं कह सकता हूँ कि इन्फाइनाइट डिस्टेंस पे है
तो यहां इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर इस न्यूक्लियस का कोई अट्रैक्शन नहीं है, और इसका कोई अट्रैक्शन नहीं है मतलब ये एक फ्री इलेक्ट्रॉन है। मैं बता रहा हूं कि एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है, ये एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेनेशन नहीं कहकर मैं इसको लॉजिकल एक्सप्लेनेशन में तुम्हें दे रहा हूं। थियोरिटिकली मैं तुम्हें समझा रहा हूं क्यों उसको हमने नेगेटिव दिया है और क्यों बोर्स ने उसको नेगेटिव दिया है। सो जब इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में नहीं है, जब इस इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में नहीं है मतलब न्यूक्लियस उसको अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है, मैं उसको एक फ्री इलेक्ट्रॉन बोलूंगा। मान लो कि फ्री इलेक्ट्रॉन है, मान लो लेट दिस इज अ फ्री इलेक्ट्रॉन, मतलब इसका एनर्जी कुछ भी नहीं है, इसका एनर्जी अभी जीरो है क्योंकि इसके इसको इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस कुछ भी अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है, ये न्यूक्लियस के प्रभाव से बाहर है, तो उसका एनर्जी को मैंने क्या ले लिया वहां पे जीरो। अभी क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन मान लो इस एटम को अप्रोच कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन इस एटम की तरफ आ रहा है, जब एटम की तरफ आ गया मान लो यहां पर पहुंच गया है, सो अगर इलेक्ट्रॉन यहां पर पहुंच गया इसका मतलब है जो इलेक्ट्रॉन अभी फ्री था अब वो इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन को अभी ये न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में आ गया, अब इस न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में अगर आ गया मैं उसका फ्री नहीं कर पाऊंगा। अब इसको अगर फ्री नहीं कर पाऊंगा तो ये इसका मतलब है ये इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में आ गया, सो इस इलेक्ट्रॉन का कुछ एनर्जी होगा या नहीं, उस इलेक्ट्रॉन का एनर्जी अब क्या होगा, इसका एनर्जी क्यों आ गया, क्योंकि अभी ये एटम के बाउंड्री के अंदर आ गया, अभी ये न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में आ गया इसीलिए इसमें कुछ एनर्जी आएगा। समझ में आया, तो जब न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में आ रहा है उसके पास कुछ एनर्जी आएगा, लेकिन यहाँ पे इसका एनर्जी क्या था, जीरो था। ध्यान दो यहाँ पे इसका एनर्जी जीरो था लेकिन यहाँ पे इसका एनर्जी कुछ आ गया। ओके, अब देखो मान लो मेरे पास कुछ एनर्जी है, मैं यहां से यहां तक जा रहा हूं, इसका मतलब मेरा एनर्जी लॉस होगा या गेन होगा। जब भी हम मूव करते हैं तो हमारा कुछ एनर्जी लॉस करता है, जैसे कि मैं मान लो यहां पर हूं और मुझे बोला गया कि टॉप फ्लोर में जाओ, सो अगर मैं टॉप फ्लोर में जाऊंगा तो मेरा एनर्जी लॉस होगा, मेरा एनर्जी जितना था उससे कम ही होगा। तो इसीलिए ध्यान रखो जब इलेक्ट्रॉन इनफाइनाइट डिस्टेंस पे था उसका एनर्जी जीरो था, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन मूव करके यहाँ पे आ रहा है तो जीरो से उसका एनर्जी कुछ लॉस हुआ है। सो लॉजिकली अगर बताओगे कि जीरो था और उससे फिर लॉस हुआ है, इसका मतलब उसका पास कितना एनर्जी होगा, नेगेटिव एनर्जी होगा या नहीं, क्योंकि उसका एनर्जी तो पहले जीरो था, इन्फाइनाइट पे उसका एनर्जी जीरो था लेकिन वो फिर मूव करके आया है, इसका मतलब है उसके पास नेगेटिव एनर्जी आ जाएगा। समझ में आया, इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को क्यों नेगेटिव दिया है, उस सेल का एनर्जी को, कि वो इन्फाइनाइट डिस्टेंस पे अगर रहेगा तो उसका एनर्जी जीरो होगा लेकिन वो इन्फाइनाइट डिस्टेंस से ट्रैवल करके इस तरफ आ रहा है तो इसका मतलब उसका एनर्जी कुछ लॉस हुआ होगा, और जो भी एनर्जी लॉस हुआ होगा इसीलिए हमने इसको नेगेटिव बोला है, क्योंकि जीरो था उससे फिर लॉस हो गया तो इसका मतलब है उसके पास नेगेटिव एनर्जी आ जाएगा। और ध्यान रखना ये एक्सप्लेनेशन बहुत ही कम बुक में लिखा गया है और ये एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है क्यों इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को नेगेटिव दिया गया है और क्यों उस सेल को एनर्जी को उस सेल के एनर्जी को जीरो दिया गया है। मेरे ख्याल से मैंने बहुत ट्राई किया इसको समझाने के लिए, प्रॉब्लम भी इस तरह से आ सकता है, सेकंड सेल का एनर्जी कैलकुलेट करो, थर्ड सेल का एनर्जी कैलकुलेट करो, किसी भी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज का रेशियो के बेसिस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, इसको हम दोबारा बाद में पढ़ेंगे लेकिन अभी रेशियो के मतलब इस फॉर्मूले को रिलेटेड और भी प्रॉब्लम हम आगे डिस्कशन कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इतना प्रॉब्लम सफिशियंट है कि किसी भी हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज का एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए अगर बोलेगा तुम इस जो तीनों फॉर्मूला मैंने दिया है उस तीनों फॉर्मूला को यूज करके तुम किसी भी हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज का किसी भी सेल का एनर्जी निकाल सकते हो। समझ में आ गया सेकंड पोस्टुलेट्स, मेरे ख्याल से ये सबको समझ में आ गया होगा और ये भी समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रॉन का एनर्जी को हमने नेगेटिव क्यों दिया है। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। So till now we have completed our discussion on energy of each cell or orbit of an atom, and in energy part I have already discussed all the formula. Then we will discuss about the radius of those orbits. Means what will be the radius of the orbit? Or radius means what? It is the distance from the nucleus. What will be the distance from the nucleus? Suppose this is first orbit, this is second, this is third, so this will be the radius of first orbit, this will be the radius of second orbit, this will be the radius of third orbit. So now we are going to calculate the radius of all these orbits.
एंड द रेडियस ऑफ ऑल दिस ऑर्बिट कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द फॉर्मूला दिस वन आर एन इक्वल टू एन स्क्वायर एच स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4π² एम स्क्वायर के जेड. रिमेंबर ओनली फॉर द नोट पर्पस यू हैव टू रिमेंबर दिस फॉर्मूला. और इन द एग्जाम अगर तुम्हें एग्जाम में पूछा है राइट द पोस्टुलेट्स फॉर ओनली दोज केस यू हैव टू मेमोराइज दिस फॉर्मूला. बट टू सॉल्व प्रॉब्लम वी हैव टू गो टू द सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ दिस फॉर्मूला. आमको ए फॉर्मूला रो गुटे सिंप्लीफाइड फॉर्म को जीवा को पड़ी बर. और हमें इस बड़े वाले फॉर्मूला का जरूरत नहीं पड़ेगा. हमें एक सिंपल सा फॉर्मूला मिलेगा जहां पर इन सभी का वैल्यू पुट करके एक सिंप्लीफाइड फॉर्म में इस फॉर्मूला को दिया गया है. क्या है वो फॉर्मूला? जब सारे वैल्यू को पुट कर देंगे, जैसे कि एच क्या है, प्लांक्स कांस्टेंट है, एस का वैल्यू पुट करना है, पाई का वैल्यू पुट करना है, मास का वैल्यू पुट करना है, चार्ज का वैल्यू पुट करना है, के का वैल्यू पुट करना है, के का वैल्यू 1 होता है. सो इन सभी वैल्यू को पुट करने के बाद तुम्हें जो मिलेगा फाइनली ये वाला फॉर्मूला मिलेगा आर एन इक्वल टू एन स्क्वायर बाय जेड इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम. एंगस्ट्रॉम क्या है? इसका यूनिट है. एंगस्ट्रॉम जो है यूनिट है. और तुम्हें पता होगा 1 एंगस्ट्रॉम इज इक्वल टू 10^-10 मीटर. ये होता है एंगस्ट्रॉम का मतलब. 1 एंगस्ट्रॉम का मतलब 10^-10 मीटर है. मान लो आंसर तुम्हें मीटर में अगर पूछा है, सिर्फ यहाँ पर 10^-10 मल्टीप्लाई कर देना, हो जाएगा मीटर में आंसर. तो तुम्हें प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इस फॉर्मूला को याद करना होगा. आर एन इक्वल टू एन स्क्वायर बाय जेड. जेड यहाँ पर क्या है? एटॉमिक नंबर. एन क्या है? हम कौन से ऑर्बिट का रेडियस निकाल रहे हैं. मान लो फर्स्ट ऑर्बिट का रेडियस निकालना है तो आर वन, तो एन का वैल्यू वहां पे 1 हो जाएगा. सेकेंड ऑर्बिट का निकालना है तो वहां पे एन का वैल्यू 2 हो जाएगा. थर्ड ऑर्बिट का निकालना है तो एन का वैल्यू वहां पे 3 हो जाएगा और 3 हो जाएगा. समझ में आ गया? सबको समझ में आ गया? सो अगर हम यहाँ पर सिर्फ हाइड्रोजन एटम के बारे में बात करेंगे तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा? फॉर हाइड्रोजन एटम व्हाट विल बी दिस फॉर्मूला? हाइड्रोजन एटम के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा? आर एन इज इक्वल टू, तुम्हें पता है हाइड्रोजन एटम का जेड 1 होता है. सो हाइड्रोजन एटम के लिए जो फॉर्मूला होगा वो एन स्क्वायर इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम हो जाएगा. दिस इज द फॉर द हाइड्रोजन एटम. समझ में आ गया? क्योंकि हाइड्रोजन एटम का जेड 1 होता है. इज इट क्लियर टू ऑल? सबको समझ में आ गया? हाइड्रोजन एटम का एटॉमिक नंबर 1 होने की वजह से मैंने पूरा हाइड्रोजन एटम का अगर मैंने फॉर्मूला निकालना है तो सिर्फ इतना हो जाएगा. ये सब कुछ पता चला? क्लियर? सो अभी मान लो क्वेश्चन पूछा व्हाट बी द रेडियस ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम. हाइड्रोजन एटम का फर्स्ट ऑर्बिट का रेडियस क्या होगा? एन का वैल्यू क्या है यहाँ पे? 1 है. सो 1 का स्क्वायर इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम. सो ये वैल्यू क्या आएगा? दिस वैल्यू विल बी ओनली 0.53 एंगस्ट्रॉम. समझ में आ गया? और ध्यान रखो, इस फास्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम को बोर्स ऑर्बिट भी बोलते हैं. द फास्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम का रेडियस को बोर्स रेडियस भी बोलते हैं. सो हाइड्रोजन एटम का फास्ट ऑर्बिट के रेडियस को बोर रेडियस भी बोला जाता है. तो बोर रेडियस अगर पूछा है व्हाट इज बोर रेडियस, मींस यू आर आस्क्ड द रेडियस ऑफ फास्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम. इसीलिए इस वैल्यू को पर्टिकुलरली A0 दिया गया है. इस वैल्यू को पर्टिकुलरली A0 लिख देते हैं. आइदर तुम 0.53 एंगस्ट्रॉम लिखो या फिर ऑप्शन में A0 दिया है. सो A0 का मतलब ही 0.53 एंगस्ट्रॉम होता है. समझ में आ गया? 0.53 एंगस्ट्रॉम का मतलब ही A0 होता है. क्लियर? कैसे क्वेश्चन देता है देख लो. मान लो क्वेश्चन में दिया है व्हाट इज द रेडियस ऑफ सेकेंड ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम. क्या क्या ऑप्शन दिया है देखो. ऑप्शन ए में दिया है A0. ऑप्शन बी में दिया है 2A0. ऑप्शन सी में दिया है 4A0. ऑप्शन डी में दिया है नॉन. यहां पर बहुत सारे बच्चे अगर नॉन लिख देंगे, और कोई बच्चा अगर नॉन लिख रहा है और बहुत सारे बच्चे नॉन लिखते हैं भी, क्योंकि बच्चों को सिर्फ ये फॉर्मूला याद होता है. तो यहाँ पर तो 0.53 एंगस्ट्रॉम है. सो इस आंसर में तो कहीं पे भी कोई नंबर दिया नहीं है, तो बच्चे क्या करते हैं? नॉन लिख देते. नहीं, इसका यहाँ पर ये बोर्स कॉन्सेप्ट का आता है और बोर्स रेडियस का कॉन्सेप्ट आता है. जो 0.53 A0 जो है
जिस 0.53 एंगस्ट्रॉम के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका मतलब ही होता है ए जीरो, उसका मतलब क्या है ए जीरो। तो इस फॉर्मूले को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, आर एन इज इक्वल टू एन स्क्वायर बाय जेड ए जीरो भी लिख सकता हूं। व्हाट इज ए जीरो हियर, ए जीरो इज योर बोर रेडियस। इस ए जीरो को पर्टिकुलरली बोर रेडियस बोला जाता है, और बोर रेडियस का मतलब क्या है, रेडियस ऑफ फास्ट ऑर्बिट ऑफ हाइड्रोजन एटम। तो इसीलिए ऑप्शन में अगर ए जीरो की यूनिट में दिया है तो भी तुम आंसर निकाल सकते हो। तो फिर आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे हाइड्रोजन एटम का सेकेंड ऑर्बिट का रेडियस क्या होगा, सेकेंड ऑर्बिट पूछा है मतलब टू का स्क्वायर। सो यहाँ पर टू का स्क्वायर तुमने डाल दिया, टू का स्क्वायर कितना है फोर, जेड कितना है वन है, सो फोर ए जीरो कौन सा होगा आंसर, आंसर हो जाएगा सी। क्लियर, सबको समझ में आ गया। और बेसिक बहुत सारे एग्जाम में हाइड्रोजन एटम का ही पूछता है। तो अगर मैंने मान लो कि इसलिए चलो एक शॉर्टकट निकाल देते हैं, हाइड्रोजन एटम का अगर मैंने फास्ट ऑर्बिट का रेडियस पूछा तो उसका रेडियस आर एन में लिख देता हूं। अगर फास्ट ऑर्बिट का पूछ रहा है तो रेडियस क्या होगा, वो रेडियस क्या है, वो ए जीरो है। मैं टेबुल अगर दिख रहा है, लेट मी चेक, यस दिख रहा है। सो फास्ट ऑर्बिट का रेडियस ए जीरो हो गया, सेकेंड ऑर्बिट का रेडियस क्या होगा, सेकेंड का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, सेकेंड ऑर्बिट मतलब एन का वैल्यू टू है, टू का स्क्वायर कितना है फोर है, फोर ए जीरो। सो इसका आंसर हो जाएगा फोर ए जीरो। थर्ड ऑर्बिट का कितना होगा बताओ खुद, थ्री का स्क्वायर, क्योंकि जेड का वैल्यू तो वन ही है, हाइड्रोजन एटम का जेड का वैल्यू वन ही है, सो थर्ड ए जीरो का थ्री का स्क्वायर नाइन, सो ये हो जाएगा नाइन ए जीरो। फोर्थ का कितना होगा सिक्सटीन ए जीरो, सो जीरो जो जो वाला ऑर्बिट दिया है हाइड्रोजन एटम के लिए सिर्फ उसका स्क्वायर कर दो और ए जीरो लिख दो। ए जीरो का वैल्यू कितना होता है 0.53 एंगस्ट्रॉम। तुम्हें अगर न्यूमेरिक में भी दिया है मतलब इस तरह नंबर में दिया है तो भी आंसर निकाल सकते हो, और अगर इस ए जीरो यूनिट में दिया है तो भी आंसर निकाल सकते हो। ए जीरो का वैल्यू ही है 0.53 एंगस्ट्रॉम। समझ में आएगा रेडियस का कैसे निकालते हैं। मान लो एक क्वेश्चन और दे दिया है यहाँ पे, कैलकुलेट द रेडियस ऑफ थर्ड ऑर्बिट ऑफ, क्वेश्चन समझो, कैलकुलेट द रेडियस ऑफ थर्ड ऑर्बिट ऑफ Li2+ का दिया है, Li2+ का थर्ड ऑर्बिट का रेडियस निकालने के लिए पूछा है। सो यहाँ पर फर्स्ट देखना होगा हमें Li2+ दिया है, सो इसका मतलब Z का वैल्यू कितना है यहाँ पे थ्री, क्योंकि एटॉमिक नंबर लिथियम का कितना होता है थ्री। कौन से ऑर्बिट का रेडियस पूछा है, थर्ड ऑर्बिट का, इसका मतलब है n इज इक्वल टू थ्री है। मेरा फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है आर एन इज इक्वल टू एन स्क्वायर बाय जेड इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम, ये मेरा फॉर्मूला है। तो सिर्फ वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दो, सो R3 ऑफ लिथियम 2+ क्या होगा यहाँ पे, R3 ऑफ लिथियम 2+ यहाँ पर हो जाएगा n का वैल्यू 3 का स्क्वायर, z का वैल्यू 3 है इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम। समझ में आ गया। सो अगर हम सारे वैल्यू को इस सब लिख लेना, अगर मैं सारे वैल्यू को यहाँ से डिवाइड कर दूं, 3 कैंसिल आउट हो गया तो आंसर क्या मिलेगा तुम्हें, 3 कैंसिल आउट हो गया, एक 3 बचा है और एक 3 बचा है, 3 इंटू 0.53 एंगस्ट्रॉम। सो इसका 3 इज 9, 3 5 इज 15, 3 0 0 1 एंगस्ट्रॉम, इतना एंगस्ट्रॉम। मान लो मीटर में क्वेश्चन पूछा होता तो इसका आंसर क्या आता, 1.59 इंटू 10^-10 मीटर। ऑप्शन में ए दे सकता है, ऑप्शन में ए दे सकता है, जो वाले यूनिट में क्वेश्चन दिया होगा तुम उसको सॉल्व करना है। और ऑप्शन में क्या दे सकता है, 0.53 ए जीरो का मतलब क्या है ए जीरो, सो इसके ऑप्शन में 3 ए जीरो भी दे सकता है। एंट्रांस में कौन से ऑप्शन देगा मैं नहीं कह सकता, ऑप्शन में 3 ए जीरो दे सकता है, ऑप्शन में मीटर में दे सकता है, ऑप्शन में एंगस्ट्रॉम यूनिट में भी दे सकता है। सो इसीलिए तुम अपने दिमाग को खुला रखना, लेकिन जो बेसिक फॉर्मूला है यही इसका बेसिक फॉर्मूला है। मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया रेडियस और एनर्जी के बारे में, एनर्जी और रेडियस के बारे में सबको समझ में आ गया। सो ये बोर्ड्स का इंपोर्टेंट पोस्टुलेट था, जहां पर हमने एनर्जी कैलकुलेट किया एंड रेडियस कैलकुलेट किया। ओके, एनर्जी ऑफ डिफरेंट ऑर्बिट्स एंड रेडियस ऑफ डिफरेंट ऑर्बिट्स हमने यहाँ पर कैलकुलेट किया है। क्लियर, इज इट क्लियर टू ऑल, सबको समझ में आ गया। ओके चलो, तो अभी तक तो हमने बोर्ड्स में जितना डिस्कशन किया है वहां पे हमें क्या क्या कंक्लूजन मिला, वहां पर हमें ये कंक्लूजन मिला
कि जो सारे ऑर्बिट्स हैं उन सभी ऑर्बिट का एक डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है और उस एनर्जी को मैं कैलकुलेट कर सकता हूं। आई कैन कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ डिफरेंट ऑर्बिट्स। ओके, इन सभी का कुछ एनर्जी होता है और उन एनर्जी को मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ। मानो कि जो E1 था, E1 का एक पर्टिकुलर वैल्यू होगा, E2 का एक पर्टिकुलर वैल्यू होगा, E3 का एक पर्टिकुलर वैल्यू होगा। इस तरह से आगे जितना भी सेल आएगा उन सभी का एक डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी होगा। समझ में आ गया? और यहां पर तुम देखना, अगर तुम कैलकुलेट करोगे एनर्जी का जो रिलेशनशिप कैसा होता है, एनर्जी आगे बढ़ता है या फिर कम होता है, एक कैसे एक चलो एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, हाइड्रोजन एटम का ही देख लेते हैं। उसका एनर्जी का फॉर्मूला क्या था? -1312Z²/N² था, याद है ना? -1312Z²/N² था इसका फॉर्मूला। मेरे ख्याल से सबको पता है Z²/N² था। सो अगर हम निकालेंगे और हाइड्रोजन एटम का अगर हम निकालेंगे तो जेड का वैल्यू 1 आएगा, तो इसलिए -1312N² ये फॉर्मूला हो गया। ये किलो जूल पर मोल यूनिट में था। सो अगर मैं हाइड्रोजन एटम का फास्ट ऑर्बिट का एनर्जी निकालूं तो फास्ट ऑर्बिट का एनर्जी कितना होगा? -1312 होगा, डिवाइडेड बाय 1² डिवाइडेड बाय 1² वो कितना आएगा? -1312 ही आएगा, किलो जूल पर मोल यूनिट आएगा। मैं यूनिट नहीं लिख रहा हूं। सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी कितना आएगा बताओ? -1312/2² 2² कितना है? 4 है। ये वैल्यू कितना आएगा? -4 3 12 4 3 12 12 13 1 1 4 2 8 and 3 32 मतलब 4 8 2 4 8 32। समझ में आ गया? ये इसका वैल्यू आ गया। थर्ड एनर्जी का वैल्यू कितना आएगा देखो, थर्ड लेवल का एनर्जी का वैल्यू कितना आएगा? -1312/3² 3² कितना है? 9 है। अगर इसको तुम डिवाइड करोगे तो कितना होगा? -1312/9 अगर हम इसको डिवाइड करेंगे, -9 1 9 41 9 4 36 52 मीन्स 9 5 45 सो 145 समथिंग आएगा। क्लियर? अभी मैं इस तीनों से ही रिलेशन बना देता हूं। -1312 और -328 में कौन सा बड़ा है? -328 बड़ा है। और -328 -1415 में कौन सा बड़ा है? -145 बड़ा है। सो इसका मतलब तुम्हें क्या पता चला? फर्स्ट ऑर्बिट का एनर्जी सेकेंड ऑर्बिट से कम है, सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी थर्ड ऑर्बिट का कम है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बोर्स एटॉमिक मॉडल में। सो इस न्यूक्लियस से तुम जितना दूर दूर जाओगे, इसका मतलब क्या है? न्यूक्लियस से हम जितना दूर जाएंगे ये एनर्जी बढ़ता जाएगा। मतलब E1 का एनर्जी E2 से कम होगा, E2 का एनर्जी E3 से कम होगा, E3 का एनर्जी E4 से कम होगा। समझ में आ गया? या फिर तुम ऐसे सोच सकते हो, जिसका रेडियस जितना बड़ा होगा उसका एनर्जी उतना ज्यादा होगा। इज इट क्लियर? मतलब जो जितना बड़ा गोल होगा और जितना बड़ा गोल होगा उसका एनर्जी उतना ज्यादा होगा। सो एनर्जी जो होता है, एक सेल से दूसरे सेल तक एनर्जी बढ़ता जाता है। समझ में आ गया? सो ये सभी एटम के लिए अप्लाई है। तुम इस फॉर्मूला से किसी भी एटम का एनर्जी का सीक्वेंस निकाल सकते हो। और इन सभी में क्या कंक्लूजन आएगा? जो एनर्जी का ऑर्डर होता है, हम अगर न्यूक्लियस से दूर जाएंगे, इफ यू आर मूविंग अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस, अगर हम न्यूक्लियस से दूर जाएंगे तो ये एनर्जी बढ़ता जाएगा। मतलब एनर्जी का ऑर्डर क्या होगा? E1 विल बी लेस देन E2, E2 विल बी लेस देन E3, E3 विल बी लेस देन E4, E4 विल बी लेस देन E5। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। सो एनर्जी का ऑर्डर ग्रेजुअली इंक्रीज करता जाता है। इज इट क्लियर? और ये सभी एटम के लिए अप्लाई है। दिस कॉन्सेप्ट इज अप्लाइड टू ऑल द एटम, दैट एनर्जी ऑफ ईच सेल, एनर्जी इस पॉइंट को लिखो, द एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस, द एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस एज वी मूव अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस, द एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस, द एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस एज वी मूव अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस। हम न्यूक्लियस से जितना दूर जाएंगे उसका एनर्जी बढ़ता जाएगा। न्यूक्लियस से हम जितना दूर जाएंगे
सभी सेल का एनर्जी बढ़ता जाएगा। इज इट क्लियर टू ऑल? इज इट क्लियर टू ऑल? सबको समझ में आ गया मैं क्या बोल रहा हूं? इज इट क्लियर टू ऑल? ओके, तो सभी सेल का एनर्जी बढ़ता जाएगा। लेकिन यहाँ पे और एक कॉन्सेप्ट को देखो, इन दोनों एनर्जी में डिफरेंस क्या है, मतलब कितना गैप है, कैसे पता चलेगा? फर्स्ट ऑर्बिट का एनर्जी और सेकेंड ऑर्बिट का एनर्जी का गैप निकालने कैसे निकालते हैं? इसका गैप निकालने के लिए तुम क्या करोगे, E2 माइनस E1 कर दोगे। मतलब ये वाला चीज ये बता रहा, इस गैप का एनर्जी डिफरेंस कितना है, कैसे निकालेंगे? E2 माइनस E1। इस गैप को हम कैसे निकालेंगे? 3 टू 2 मतलब E3 माइनस E2। इस गैप को हम कैसे निकालेंगे? E4 माइनस E3। इस गैप को थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं। E2 माइनस E1 कितना आएगा? देखो E2 माइनस E1 कितना आएगा, ये माइनस 328 माइनस ऑफ माइनस 1312। गैप कितना आ रहा है देखो, माइनस 328 प्लस 1312, सो 12 to 8 4, 0 to 2 8, 12 to 3 9। सो ये वाला जो गैप है वो 984 है, 984 किलोजूल है। अभी इसका गैप क्या होगा, E3 to E2, E3 to E2 का गैप मतलब E3 माइनस E2 क्या होगा, E3 माइनस E2 मतलब माइनस 145 माइनस ऑफ माइनस मतलब प्लस 328। सो ये फर्स्ट गैप था, ये पहले वाले गैप। मैं इस पहले वाले गैप को डेल्टा E1 लिख देता हूँ। डेल्टा E1, डेल्टा का मतलब डिफरेंस, E1 मतलब वन मतलब फर्स्ट डिफरेंस, जो इसको हम डेल्टा E1 बोलेंगे। E2 माइनस E1 को हम डेल्टा E1 बोलेंगे। E3 माइनस E2 मतलब सेकेंड गैप आ गया है, इसको डेल्टा E2 बोलेंगे, इसको हम डेल्टा E3 बोलेंगे। ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फर्स्ट गैप है, ये सेकेंड गैप है, ये थर्ड गैप है। तो अभी सेकेंड गैप का निकाल दे, तो फर्स्ट गैप निकल गया 984, सेकेंड गैप कितना आया 8253, 12 to 4 8, देन 3 to 1 2, कितना आया 283। यहां पर नोटिस करो, फर्स्ट गैप 984 था मतलब 984 था, सेकेंड गैप कितना आया 283। इसका कंक्लूजन तुम्हें क्या मिला? सो फर्स्ट गैप जितना होगा सेकेंड गैप उससे कम होगा, थर्ड गैप उससे कम होगा, फोर्थ गैप उससे कम होता जाएगा। समझ में आ गया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बोर्स मॉडल में। उस सभी सेल का एनर्जी तो बढ़ता जाता है, लेकिन जो दोनों सेल के बीच में जो गैप है वो गैप कम होता जाता है। सो डेल्टा ई वन इज ग्रेटर देन डेल्टा ई टू, डेल्टा ई टू इज ग्रेटर देन डेल्टा ई थ्री। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। एनर्जी बढ़ता जाएगा लेकिन उनके बीच में जो गैप है वो गैप कम होता जाएगा। सो डेल्टा ई वन का मतलब क्या है, ई टू माइनस ई वन। डेल्टा ई टू का मतलब क्या है, ई थ्री माइनस ई टू। डेल्टा ई थ्री का मतलब क्या है, ई फोर माइनस ई थ्री। ये समझ में आया सब लोगों को? इज इट क्लियर टू ऑल? इज इट क्लियर टू ऑल? सबको समझ में आ गया कि जो एनर्जी तो बढ़ता जाएगा लेकिन उनके बीच में जो गैप है वो गैप कम होता जाएगा। क्लियर? सो एज वी मूव अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस और द एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस एज वी मूव अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस, बट एनर्जी गैप, इसको भी लिख दो, बट एनर्जी गैप ग्रेजुअली डिक्रीजेस। एनर्जी गैप कम होता जाएगा बट ग्रेजुअली एनर्जी गैप डिक्रीजेस। एक पॉइंट लिख दिया, एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीज। और एक बार बोल देता हूं, एनर्जी ऑफ ईच सेल ग्रेजुअली इंक्रीजेस एज वी मूव अवे फ्रॉम द न्यूक्लियस बट द एनर्जी गैप ग्रेजुअली डिक्रीजेस। एनर्जी गैप धीरे धीरे कम होता जाएगा। हो गया, ये पॉइंट कंप्लीट हो गया। उस पॉइंट के नीचे ही इसको लिख दो, E1 less than E2, E2 less than E3, E3 less than E4, E4 less than E5। समझ में आ गया? फिर और एक क्या होगा यहाँ पे, और एक क्या होगा यहाँ पे, और एक ऐसा होगा उनका गैप कम होता जाएगा। मतलब डेल्टा E1 ये एक पॉइंट है और डेल्टा E1 और ये एक पॉइंट है। ये पहले वाले लाइन का मैंने पॉइंट में लिख दिया और मतलब इस तरह ईवान पे लिख दिया और लास्ट वाला लाइन का मैं ऐसा लिख देता हूँ, डेल्टा ई वन ग्रेटर देन डेल्टा ई टू ग्रेटर देन डेल्टा ई थ्री ग्रेटर देन डेल्टा ई फोर। गैप कम होता जाएगा लेकिन एनर्जी बढ़ता जाएगा। यहाँ पर डेल्टा ई वन का मतलब क्या है, डेल्टा ई वन का मतलब ई टू माइनस ई वन है। डेल्टा ई टू का मतलब क्या है, ई थ्री माइनस ई टू है।
डेल्टा E3 का मतलब क्या है, E4 माइनस E3 है। समझ में आया कैसा हो रहा है ये वाला? क्लियर क्लियर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट का जरूरत बहुत ज्यादा आता है हमें आगे आगे हम जो कुछ भी पढ़ेंगे इस कॉन्सेप्ट का ज्यादा जरूरत पड़ेगा। क्लियर क्लियर, ये पोस्टुलेट समझ में आ गया सब लोगों को? इज इट क्लियर टू ऑल? इज इट क्लियर टू ऑल? ओके। इसके आगे और एक पोस्टुलेट बचा है जो कि और जिसके बारे में हम आगे और दूसरे क्लास में पढ़ेंगे, और दूसरे क्लास में उस पोस्टुलेट्स को यूज करके हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम भी पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए बस इतना ही। मेरे ख्याल से सबको समझ में आ रहा है, सबको समझ में आ रहा है? इज इट क्लियर टू ऑल? सो एक पोस्टुलेट सिर्फ बचा है, उस पोस्टुलेट्स को खत्म करने के बाद हम आगे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ेंगे। मैं एक ही क्लास में सारे पोस्टुलेट्स नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि तुम्हें थोड़ा सा हैवी हो जाएगा, और जितना मैंने पढ़ाया है उसको एक बार नहीं दो तीन बार देखना पिछले क्लास से पहले, मतलब जो ये मंडे को तुम्हारा रिलीज होगा मैं वीडियो सेंड करूंगा, सो मंडे को तो देखना, फिर ट्यूसडे को भी देखना, ताकि वेंसडे को जब मैं क्लास करूंगा सो इसके ऊपर तुम्हें पूरा डाउट क्लियर हो जाना चाहिए। अभी तक हमने चार पोस्टुलेट डिस्कशन किया है, पहला वाला जो लास्ट क्लास में डिस्कशन किया था, और आज की क्लास में तीन पोस्टुलेट हमने डिस्कशन किया है, जैसे कि एनर्जी का कैसे कैलकुलेट करते हैं, रेडियस का कैसे कैलकुलेट करते हैं, और इस एनर्जी वाले कॉन्सेप्ट को हमने यहाँ पर डिस्कशन किया है। समझ में आ गया सब लोगों को? सो आज के लिए बस इतना ही, और एक पोस्टुलेट हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कशन करेंगे। ओके थैंक यू।